हाय गाइस, देखिए मेरे हस्बैंड आराम फरमा रहे हैं, नींद्रा ले रहे हैं और साथ में तेज तेज खर्राटे भी चल रहे हैं भाई इनके। देखिएगा। तो सुने ना दोस्तों, आपने इससे भी ज्यादा खर्राटों की आवाज आती है इनकी। चैन और खर्राटे एक दूसरे के साथी। जब इनके ये खर्राटों की बीन बजती है ना, तो बस सोचिएगा मेरा क्या हाल होता है। अगर मुझे वॉइस ओवर करनी है, कुछ भी काम करना होता है अपने चैनल का, तो बस मेरा हो जाता है सब कुछ डिस्टर्ब। और फ्रेंड्स, मेरे जैन सब कभी बिलीव नहीं करते कि वो खर्राटे लेते हैं सोते हुए। तो भाई मैं इनको ये वीडियो दिखाऊंगी और इनको तब शायद जाकर यकीन होगा कि हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी मजेदार क्लिप के साथ।